दोस्तों नमस्कार। इस वीडियो में हम ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट देना सीखेंगे। दोस्तों आप कंप्यूटर में अगर टाइपिंग सीख चुके हैं तो कभी कभी आपको ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट भी देना चाहिए। सबसे पहले आप अपने कंप्यूटर में गूगल क्रोम को ओपन करके गूगल की साइट को ओपन कर लें। गूगल की साइट ओपन करने के लिए आपको यहाँ लिखना होता है www.gwglegoogle.com और उसके बाद एंटर करते ही गूगल आ जाएगा। यहाँ बीच में आपने लिखना है ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट इन इंग्लिश। इस तरह लिख देंगे तो आपके पास पहली ऑप्शन आएगी फ्री ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट इन 6 सेकेंड। ये दोस्तों 60 सेकेंड में ही आपको टाइपिंग की ऑप्शन प्रोवाइड करता है। इसके बाद जो दूसरी है typing.com पे वो 5 मिनट की है। आप अपने हिसाब से इनमें से कोई भी ऑप्शन ले सकते हैं। अभी हम ये लिंक ले रहे हैं, इसका साइट देखिए www.speedtypingonline.com है। आप सीधे इसको भी टाइप करके एड्रेस बार में सीधे साइट पे जा सकते हैं या आप इस लिंक पे क्लिक करें। यहाँ पर हम इस लिंक पे क्लिक करें। लिंक पे क्लिक करने के बाद आपके पास टाइपिंग मैटर आ जाएगा। जैसे ही आप टाइपिंग शुरू करते हैं उसके बाद टाइम स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ देखिए टाइम है, आगे स्पीड आएगी और एक्यूरेसी आएगी। तो अभी हम इसको करके देखते हैं। कैपिटल और स्मॉल का आपने ध्यान रखना है। स्टार्ट के लिए आप सीधे पहले अक्षर को टाइप करना शुरू करेंगे। आप देखिए टाइम खत्म हुआ, 53 की स्पीड आई, एक्यूरेसी 98.5%। इस प्रकार से आप अपने को जान सकते हैं। यहाँ पर आपकी जो स्पीड 53 की आ रही है, अर्थात इसका अर्थ है आप 40 से तो ऊपर ही जाएंगे। इस प्रकार से आप अपनी टाइपिंग के बारे में जान सकते हैं। दोस्तों सिंपल आसान रिजल्ट आपको सामने मिल जाएगा। इसको इस प्रकार से करने पर आप अपनी स्पीड को बढ़ा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर द चैनल।